भाई ये कबूतर देख लो भाई, बड़ी बड़ी आंखों में, लंबे चेहरे का लाल कबूतर है। कबूतर देख लो, और ये चेहरा देखो कबूतर का, कोई बनाने की जरूरत नहीं। इस साइड से कोरचेपन में है, इस साइड से मकोया कबूतर है। बहुत ज़बरदस्त कबूतर है माशाल्लाह से, देख लो भाई। ठीक है भाई, और अभी बैठक दिखाता हूँ इसकी। ये कबूतर है भाई, बैठक बहुत ज़बरदस्त है, बस अंदर भाग नहीं कर रहा है, देख लो। डबल पलकों में कबूतर है और बहुत अच्छे घर से आया हुआ कबूतर है माशाल्लाह से। चेहरा, मोरा, बैठक हर चीज़ से परफेक्ट है कबूतर। कबूतर देख लो आप, बहुत लंबे फेस में है कबूतर माशाल्लाह।